हेलो वीवर्स, मैं डॉक्टर रचना, होम्योपैथिक फिजिशियन। आज मैं आप लोगों को वूपिंग कफ परटूथिस की होम्योपैथिक रेमेडीज़ बताऊंगी जो किड्स में और एडल्ट में होती है। एक्सेसिव, ये भी एक तरीके का कंटेजियस वायरल इन्फेक्शन होता है जो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन एयर के थ्रू और पर्सन टू पर्सन स्प्रेड हो जाते हैं, जिसे हिंदी में काली खांसी कहते हैं। वूपिंग कफ मोस्टली रेस्पिरेटरी सिस्टम को इफ़ेक्ट करता है और थ्रोट, गले को और नोज़ को इफ़ेक्ट करता है। ये कितने दिनों तक रहता है, इनका ड्यूरेशन होता है। एक्यूट है तो 3 वीक्स के लिए, और अगर क्रोनिक हो जाते हैं तो 3 to 8 वीक्स हो जाते हैं। मतलब 3 से 8 हफ्ते के लिए ये काली खांसी हो जाती है, तो देर से क्योर होती है। इनके कारण क्या है? ये बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के ही थ्रू होता है, जैसे बोर्डीला पी बैक्टीरियल वायरस कहते हैं। ये इनके लक्षण होते हैं, खांसी आती है, कफ, जिसे बहुत ज़्यादा खांसी आती है, जिसके कारण है ना आँखें लाल हो जाती हैं, आँखों से पानी निकलता है, फेस रेड हो जाता है, चेहरा पूरा लाल पड़ जाता है और डिफ़िकल्टीज़ ब्रीथिंग होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है। मिडनाइट, रात में अधिकतर जब सोने के लिए बच्चे जाते हैं या एडल्ट है तो अचानक से अटैक आता है कॉफ का, सडनली खांसी शुरू हो जाती है और एक्सेसिव फ्लम निकलता है। जितना भी म्यूकस होता है अंदर, बलगम बनता है, वो पूरा बलगम बाहर निकालती है। और ये तो किसी किसी को ड्राई हो जाता है, तो बलगम अंदर ही सूख जाता है और ड्राई कफ होता है, पूरा सूखी खांसी जिसे कहते हैं। तो उसके कारण पूरा थ्रोट, गला छिल जाता है, तो थ्रोट पेन होते हैं, नोज़ से स्नीजिंग होती है, रनिंग नोज़ शुरू हो जाता है, नाक से पानी आता है, आँखों से पानी आता है। ये सारे लक्षण आते हैं, प्रोड्यूस हो जाते हैं। तो ये बहुत पेनफुल कॉफ होता है। इनकी होम्योपैथी रेमेडीज़ हैं ड्रोसेरा 6 पावर में। ये ड्रोसेरा आप जब दे सकते हैं जब कॉफ के साथ साथ पूरा फेस रेड हो जाता है, हॉटनेस, बार्गिंग कॉफ होता है, मतलब जैसे खांसते हैं तो भौंकने जैसा साउंड आता है, प्रोड्यूस होता है। तो उस टाइम पे आप ये ड्रोसेरा 6 पावर में 3 टाइम्स अ डे 2 वीक्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड मेडिसिन है बेलाडोना 6 पावर में। अगर एक्सेसिव कॉफ है, स्नीजिंग है, रनिंग नोज़ है और थ्रोट पेन है, गले में दर्द हो रहा है और लाइटली फीवर है, तो आप बेलाडोना 6 पावर में 3 टाइम्स अ डे फॉर 2 वीक्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। थर्ड मेडिसिन है कैलीबाइक्रोमियम 6 पावर में 3 टाइम्स अ डे फॉर 2 वीक्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। कैलीबाई आपको जब एक्सेसिव कॉफ, जिन्हें वेट वूपिंग कॉफ होता है, काली खांसी होती है जिसमें बहुत ज़्यादा बलगम निकलता है, जब भी थूकने के लिए जाते हैं तो सडनली बलगम आ जाता है, हर थूक में बलगम आता है और हवा के कांटेक्ट में आते हैं, जैसे बाहर जाते हैं या कोई ठंडी हवा लग जाती है, पंखे के टच में आते हैं, तो भी ऐसी कंडीशन आ जाती है, फ़ौरन कफ शुरू हो जाता है। तो आप कैलीबाई 6 पावर में 3 टाइम्स अ डे फॉर 2 वीक्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये 3 होम्योपैथिक रेमेडीज़ हैं। आप इन्हें अपने सिम्टम के अकॉर्डिंग इनमें से एक मेडिसिन चूज़ करके यूज़ कर सकते हैं। जब भी आप ये होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करेंगे तो डाइट इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने हैं। आपको पिकल्स यूज़ नहीं करना है, खट्टी चीज़ें नहीं खाना है, ठंडा पानी या ठंडी चीज़ें अवॉइड करनी है, उन्हें आपको नहीं लेना है। अगर आप कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।